फ्रंट लोड में आपको 9 kg में, 10 kg में, 8 kg में आपको मिल जाएगा मॉडल। और ये टोटल ऑटोमेटिक है? ये फ्रंट लोड है, इन्वर्टर में होती है 100%, प्लस है न्यू सीरीज अपडेट। स्पेस अंदर का दिखाएंगे? जी जी बिल्कुल। इसमें आपको 10.5 kg में मिल जाएगी, 9 kg में मिल जाएगी, 8 kg की भी मिल जाएगी इसके अंदर आपको। उसकी प्राइस क्या है? ये इसके प्राइस जो है 175 के प्राइस है, 10 kg की 10 kg न्यू मॉडल है प्लस। न्यू मॉडल है जी। और ये तो ये हमारे पास ड्रायर मिल जाएगा सिंपली। अच्छा, ड्रायर इसके अंदर इंडिविजुअली ड्रायर लेना चाहे वो भी आप जी, वो भी इसलिए आपको मिल सकता है। प्लस हमारे पास इसके अलावा यहाँ पे टॉप लोड में भी वॉशिंग मशीन मौजूद है, इसमें भी मुख्तलिफ सीरीज हमारे पास मौजूद है। फुल वीडियो के लिए चैनल में देखें।